अगर आपको भी लगता है मेरी तरह ऐसा भूख तो बनाओ शाम को ऐसा स्नैक्स जिसको खा के आपका मन हैप्पी सा हो जाएगा। तो पहले क्या करना है, रात की बची रोटी में लगाना है बेसन का एक थिक बैटर और उसके बाद उसको स्टीम होने के लिए 15 मिनट तक रख देना है। स्टीम किए हुए रोल को छोटे छोटे बाइट्स में कट करके डीप फ्राई करेंगे और उसके बाद इसको चाय के संग एंजॉय करो। और कमेंट में बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। उसके बाद एंजॉय योर टी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना।